ऑफ किचन। माय नेम इज़ सना सोनू और आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ चने। जो चने हैं ये भटूरे के साथ, पूरी के साथ, हर एक चीज़ के साथ खाए जाते हैं। आज मैं आपको बताऊंगी कि चने बनाने के लिए हमें क्या क्या चाहिए। ये मैंने 1 कटोरी चने लिए हैं। ये नहीं, मैंने 5 से एक पूरी रात में मैंने इसे भिगो लिया। आप 5 या 6 घंटे भी इसे भिगो के रख सकते हो। ये मैंने इन्हें कुकर में डाल लिया है और इसमें मैं ये 1 कटोरी जो है चने हैं और ये आप मोटे साइज़ के लें। और ये मैंने इसके खड़े मसाले लिए हैं, तेज पत्ता के साथ ये मैंने लिया है हमारी इलायची के साथ ये मैंने दालचीनी ली है। ये आप इसमें डाल दें खड़े मसाले में। इसमें ये मैंने नमक लिया है, ये आपके स्वाद के अनुसार है, ये आपको जितना भी पसंद है। आप इसमें जो है इसके कलर के लिए टी बैग डाल सकते हो, पर मेरे घर में वो नहीं पसंद करे, इसलिए मैं नहीं डाला। इसलिए मैं यहाँ पे हल्दी यूज़ कर रही हूँ। टी बैग के लिए वैसे जो चने होते हैं, छोले भटूरे होते हैं, उसमें जो छोलों का रंग होता है वो इसी तरह से डार्क किया होता है। लाइक आप उसमें जितने भी चने लोगे उसमें थोड़ी सी 1 चम्मच हमारी टी लेके उसे बांध के अच्छे तरह से आप इसमें जब इसे उबालेंगे तब इसमें डाल दें। ये मैंने इसमें 1 कटोरी चने में मैंने 1 लीटर जो है पानी ऐड किया है। अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लें और इसे ढक के इसे 4 से 5 सीटी पका लें। और अभी मैं आपको इसका मसाला बनाना बताती हूँ। और आप इसके कलर के लिए आप इसमें टी बैग ज़रूर डालें अगर आपको पसंद है तो। मेरे घर में किसी को वो डार्क वाले चने पसंद नहीं, इसलिए मैं सिंपल चने बना रही हूँ। मतलब है तो ये भटूरे के छोले, पर जो कलर है वो किसी को पसंद नहीं है। आप इसमें 1 चम्मच, 1 टीस्पून एक कपड़े में जो है टी लेके उसे अच्छी तरह से बांध के इसमें डाल सकते हैं और इसे आप 4 से 5 सीटी तक पका लें। चलिए इसे अब ढक के पका लेते हैं। चलिए अब जो हमारे चने हैं उनका जो है मसाला जो है तड़का है वो बना लेते हैं। इसके लिए मैंने क्या लिया है, ये मैंने 4 मीडियम साइज़ के प्याज लिए, उनके मैंने पेस्ट बना ली है। ये मैंने 2 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए, उनकी पेस्ट बना ली है। और 1 मिर्च डाली है, जिंजर गार्लिक की पेस्ट बना ली है। और ये मैंने मिर्च ली है। और इसके अलावा खड़े मसालों में ये मैंने लाल मिर्च पाउडर लिया है, गरम मसाला, धनिया पाउडर, ये है इसका छोले मसाला, सॉरी, और ये धनिया पाउडर। और इसके अलावा ये मैंने लिया है आधा चम्मच जीरा और 2 लौंग, और वो हमारे गार्निश करने के लिए धनिया। और इसमें नमक डालने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो हमने ऑलरेडी सब्जी में डाल दिया था। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने पैन में तेल गरम किया। ये तेल गरम हो गया, इसमें मैंने जीरा और जो लौंग था वो डाल दिया। अभी इसे 1 से 2 मिनट तक भून लें। हमारा जीरा जब भून गया, इसमें मैंने अपने जो प्याज है वो डाल दिए। अच्छे से मिक्स कर लें और इसे अच्छे से भून लें। अभी इसे 2 मिनट तक अच्छे से भून लें हाई फ्लेम पे। ये देखिए भी मसाला जो है हमारा प्याज जो है भुन गया है। इसमें जो मैंने जिंजर गार्लिक लिए थे उसकी पेस्ट डाल दी। अभी इन्हें मिक्स कर लें और अभी हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, ये ऑप्शनल है। इसे मिक्स कर लें अच्छे से। मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। यहाँ पे आप अनारदाना भी डाल सकते हैं, अनारदाना पाउडर अवेलेबल नहीं होता, इसे आप लो फ्लेम पे एक तवे में भून के मिक्स कर सकते हैं, वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। ये मेरे पास अवेलेबल नहीं था इसलिए ये मैं इसमें नहीं डाल रही। अभी इसे 2 मिनट तक भून लें हाई फ्लेम पे। अभी इसमें जो धनिया पाउडर था मेरा वो मैंने ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिक्स कर लें। मेरे छोले भी बनके तैयार होने वाले हैं बस।
इसमें अब ये जो मैंने हरी मिर्च ली थी ये मैं ऐड कर दूँगी। ये ऑप्शनल है, आप इसे चाहे जब जीरा डाला था तब भी डाल सकते हैं, ये आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है। तो अच्छे से मिक्स करें, इसे 1 मिनट के लिए भून लें। हमारा मसाला भून गया। अभी इसमें मैंने जो टमाटर का पेस्ट था, टमाटर प्यूरी भी यूज़ कर सकते हैं, इसे मिक्स कर लें। अच्छे से ये मेरा मसाला जो है ऑलमोस्ट भुन गया और इसमें मैंने ये हमारे चने की आखिरी चला दी। अभी इसमें मैंने अपना जो है धनिया छोले मसाला ऐड कर दिया। अभी इसे मिक्स कर लें, फ्लेम जो है लो कर दी मैंने। और अभी इसमें लास्ट गरम मसाला ऐड कर देते हैं, अच्छे से मिक्स कर लें। और अभी हम जो है हमारे जो चने हैं इसे लो फ्लेम पे पकने देते हैं ताकि जो मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। चने जो है हमारे बिल्कुल बन के तैयार हो गए हैं। जो खड़े मसाले थे अब इसमें से वो निकाल लेते हैं। अभी हम इसमें जो मैंने मसाला बनाया था वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। अगर आपको इसकी ग्रेवी नहीं चाहिए तो आप इसको छान सकते हैं। अच्छे मिक्स कर लें। ये देखिए जो मेरा छोले मसाला है वो रेडी हो गया। अब इसे गैस पे चढ़ा दें और 5 मिनट तक इसे उबलने दें। अभी इसमें और एट लास्ट इसमें जो है गार्निश करने के लिए धनिया डाल दें। इसे थोड़ा सा मैश कर लें, जो हमारे चने हैं वो थोड़े मैश कर लें। देखिए इसमें बिल्कुल कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी, ये खुद ब खुद ही इसने अच्छा कलर दे दिया है। अभी इसे अच्छे से मिक्स कर लें, 2 मिनट तक पका लें और फिर धनिया डाल के इसे गार्निश करें। आप भटूरे के साथ, पूरी के साथ, चपाती के साथ इसे खा सकते हैं। तो इसमें जो मैंने धनिया अपना डाल दिया, अब इसे मिक्स कर लें और अभी आज इसे सर्व करते हैं। ये देखिए मेरे चने जो है मैंने कटोरी में निकाल लिए हैं और इसे आप गार्निश कर सकते हैं। अगर आपको ये आप इसमें इसकी ग्रेवी नहीं चाहते तो आप जब चने बनाएं तो उसको छान लें और सिर्फ चने ही डालें। उसका पानी जो है वो स्टॉक एज स्टॉक संभाल के रख लें। इसे मैंने अनियन के साथ गार्निश किया है। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक और सब्सक्राइब का बटन दबाना ना भूलें। थैंक यू।